नमस्कार मारुति टीवी ओडिशा को स्वागत। एबे भी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार आसंता 26 तारिख जाए राज्य में लगी रही वर्षा। आज 10 जिला को प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग, वर्षा बांधुची आउ एक लघुचाप। तेबे आगक केउ केउ जिला को केते परिमाण रे वर्षा हेबो एवं केउ केउ जिला को यार प्रभाव अधिक रु अधिक मात्रा रे रहिबो ताहा नै संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्वरु भिडियोटी को गोटे लाइक करंतु एवं चैनल को नुआ आस्थिले सब्सक्राइब करंतु। चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। सक्रिय मौसुमी वायु एवं लघुचाप प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा होइछि। विशेषकर पश्चिम और दक्षिण ओडिशार केतेक स्थान में दिन तमाम तुहाक तुहा वर्षा लगी रही। आभ्यंतरीण ओडिशा और छत्तीसगढ़ पार्श्ववर्ती अंचल में सक्रिय लघुचाप प्रभाव में रविवार पश्चिम ओडिशार पद्मपुर, सीनापाली, डोंगरीपाली, बलांगीर, नुआपड़ारे 10 सेमी अधिक वर्षा होइछि। अन्य पक्षरे मौसुमी निम्नचाप रेखा प्रभाव में आभ्यंतरीण ओडिशा, चांदबाली और पूर्व दक्षिण पूर्व पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर उपर लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। एहार प्रभाव में आज केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, जाजपुर, केन्दुझर, मयूरभंज, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़ और संबलपुर जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। एने पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी करा जायछि। गत 24 घंटा मध्य बरगढ़र पद्मपुर, रायगढ़र पद्मपुर, नुआपड़ार सीनापाली और सुवर्णपुर, डोंगरीपाली में 11 सेमी अधिक वर्षा होता। सेहीपरि बलांगीर, नुआपड़ारे 10 सेमी अधिक वर्षा रेकर्ड करा जायछि। वर्षार प्रभाव बौद्ध, अनुगुल, कलाहांडी, मालकानगिरी, ढेंकानाल जिले में मध्य देखा देइछि। रविवार अपराह्न सुधा मालकानगिरी रे सर्वाधिक 22.2 मिमी वर्षा रेकर्ड होइछि। लघुचाप प्रभाव में आसंता 26 तारिख जाए राज्य में वर्षा लगी रहिबो। 23 रु 24 तारिख पर्यंत मयूरभंज, केन्दुझर, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, कोरापुट, रायगड़ा, कलाहांडी, कंधमाल, नवरंगपुर जिला को प्रबल वर्षा संभावना रही। मौसुमी प्रभाव में उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और ओडिशा उपकूल में 40 रु 50 किमी बेगर पवन प्रभावित होब। आसंता 23 तारिख जाए समुद्र में एपरी स्थिति लगी रहिबो। तेणु मत्स्यजीवी को समुद्र जावाक बारण कर 23 तारिख में 9 जिला को येलो अलर्ट जारी करपटे 2 दिन पर बंगोपसागर में आसुची आउ एक लघुचाप। यार प्रभाव में उत्तर ओडिशा रे बन्या परिस्थिति सृष्टि होगा नहीं आशंका देखा देइछि। बंगोपसागर में सक्रिय अवपात ओडिशा उपकूल अतिक्रम करने पर यह क्रमशः दुर्बल हेबो। हेले यार प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में तुहाक तुहा वर्षा जारी रही। मालकानगिरी में बन्या परिस्थिति उपजुवा बेले आगक आहरी वर्षा आशंका थिबारु जिला प्रशासन अलर्ट मोड रे रही। वर्तमान थिला एतिक न्यूज। एमती लेटेस्ट खबर जानिया पई आम चैनल सह जोड़ी रुहतु। चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑफ रे ऑन करके रखंतु। जेबे भी जेकोनसी सटीक खबर आपण माने आम चैनल माध्यम रे पाई परिबे।